तो दोस्तों आज जब मैं नॉर्मल इंस्टाग्राम स्क्रॉल कर रहा था तब मेरे को ऐसे ही नॉर्मली यहाँ पर इस टाइप की वीडियोस देखने के लिए मिली। तो दोस्तों अगर मैं इस वीडियो के यहाँ पर जो क्रिएटर की अगर मैं प्रोफाइल की अगर विजिट करता हूँ ना, तो इस बंदे ने यहाँ पर जो है काफ़ी कम समय में ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है 1 मिलियन फॉलोअर को हिट करके रखा है। उसी के बाद में अगर मैं इसकी रील्स वाले सेक्शन में आता हूँ तो इसकी हर एक रील मिलियंस को हिट कर रही है। 2.8 मिलियन, 2.1 मिलियन, 19 मिलियन, 42 मिलियन तक इसकी हर एक रील गई है। ठीक है दोस्तों, अगर मैं इसके पोस्ट वाले सेक्शन में आता हूँ और इस 42 मिलियन वाली अगर मैं रील को देखता हूँ तो इस बंदे ने यहाँ पर लगभग जो है 31 दिसंबर को यहाँ पर ये रील अपलोड की थी। मतलब दोस्तों इसने बंदे ने यहाँ पर जो है लगभग नहीं करके 10 से 15 दिन के अंदर इसने यहाँ पर जो है लगभग 42 मिलियन को हिट करके रखा है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को भी लगता है अगर आपको इस तरह की वीडियोस को जनरेट करना है और आपको लगता है कि इस टाइप की वीडियोस को बनाना काफी ज्यादा हार्ड एंड फास्ट भी होता है, उसी के बाद में मैं आपकी इन्फॉर्मेशन कर बता दूं इस टाइप की वीडियोस को बनाना काफी ज्यादा ईजी भी होता है। आज की वीडियो में आप जो स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर गाइड करने वाला हूँ कि आप जो है किसी से इस टाइप की वीडियोस को जनरेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर जो है चैट जीपीटी की मदद लेने वाला हूँ। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना, मैं चैट जीपीटी पे आ जाता हूँ। आने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आने वाला, तो आपको कुछ नहीं करना है, ये वाला प्रॉम्प्ट आपको ये टाइप कर देना है। आप अपने हिसाब से अपनी स्टोरी को क्रिएट कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं ये वाली स्टोरी टाइप करूंगा। फिर से के बाद में मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, नीचे की साइड में एरो वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं एरो वाला ऑप्शन पर क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पर जो है ये सीन बाय सीन सारे प्रॉम्प्ट्स को जनरेट करके दे देगा, ताकि मैं यहाँ पर जो है इमेज यहाँ पर जो है सीन बाय सीन सारे इमेजेस को जनरेट कर सकूं। फिलहाल के लिए मुझे यहाँ पर जो है सीन बाय सीन सारे प्रॉम्प्ट्स मिल चुके हैं। अब हमारा यहाँ पर जो है मेन जो काम हमारा ये रहने वाला है कि अब हम यहाँ पर जो है इमेजेस को जनरेट करने वाला है। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, मैं लियोनार्डो का यूज करने वाला हूँ। तो मैं ये लियोनार्डो पे आ जाता हूँ। लियोनार्डो पे आने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आने वाला है। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, इमेज क्रिएशन वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इमेज क्रिएशन वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे देन के आपके सामने एक न्यू पेज ओपन किया जाएगा। तो आपको ऊपर ही साइड में यार टाइप है प्रॉम्प्ट वाले सेक्शन में हमें यहाँ पर जो है एक एक करके सारे सीन बाय सीन करके सारे प्रॉम्प्ट्स को मुझे यहाँ पर जो है अपलोड करते रहना है, यहाँ पर पेस्ट करते रहना है, कॉपी पेस्ट करते रहना है। उसी बीच यहाँ पर कॉपी पेस्ट के बीच में हमारे यहाँ पर जो है कुछ मेन सेटिंग्स रहने वाली है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर जो एक हाई क्वालिटी में और 3D इमेजेस हमें यहाँ पर जनरेट होकर मिलने वाली है। तो वो मेन सेटिंग्स क्या रहने वाली है तो वो मैं आपको बताऊंगा, आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो मैं यहाँ पर चैट जीपीटी पे आ जाता हूँ। चैट जीपीटी पे आने के बाद मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना, सीन वन का यहाँ पर जो भी प्रॉम्प्ट होगा उसको मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके अगेन मुझे यहाँ पर जो है लियोनार्डो पे आ जाना है। लियोनार्डो पे आने के बाद में मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना, इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में अब मैं आपको यहाँ पर जो है मेन सेटिंग्स बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, सेटिंग्स वाला आइकन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स वाला आइकन पे क्लिक करोगे एक साइड में से एक पॉपअप खुल के आने वाला है, जिससे कि यहाँ पर देख सकते हो मॉडल एंड प्रीसेट में हमें यहाँ पर जो है फोनिक्स वाला हमें यहाँ पर जो है स्टाइल सेलेक्ट कर लेना है। उसी के बाद में हमें यहाँ पर जो है प्रॉम्प्ट इनहेंस में यहाँ पर इसको ऑटो ही रखना है और नीचे की साइड में स्टाइल में हमें यहाँ पर जो है 3D रेंडर रखना है। इस बार यहाँ पर जो है हम डायनेमिक नहीं रखने वाले हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर जो इस बार हमें यहाँ पर जो है 3D इमेजेस जनरेट करनी है। तो मैं यहाँ पर जो है 3D रेंडर सेलेक्ट करूंगा। फिर से हम कॉन्ट्रास्ट में मीडियम रख लेते हैं। उसी के बाद हमें यहाँ पर जो है इमेज जो है इमेज की एक मैं आपकी एक और बात बता देता हूँ। अगर आपको इस यूट्यूब की लॉन्ग वीडियोस के लिए या फिर नॉर्मली अगर आप कोई शॉर्ट वीडियो या फिर रील वगैरह बना रहे हो तो आपको कुछ नहीं करना है, इमेज की साइज में हमें यहाँ पर जो है मोर वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और 9:16 वाले रेशियो को सेलेक्ट कर देना है, ताकि यहाँ पर रील्स और शॉर्ट्स की यहाँ पर रेशियो भी यहाँ पर जो है 9:16 ही रहता है। तो आपको वो सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद में हमारे यहाँ पर जो है मेन से सेटिंग्स यहाँ पर खत्म हो जाती है। आप एकदम देख लेना कि आपको यहाँ पर जो ये सेटिंग्स कर लेनी है। फिर उसके बाद में आपको नीचे की साइड में क्रिएट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे कुछ प्रोसेस होगा, कुछ मिनट्स लगेंगे और कुछ मिनट्स के बाद हमारे यहाँ पर जो है एक हाई क्वालिटी इमेजेस जनरेट होकर आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मुझे यहाँ पर जो है एक हाई क्वालिटी में और 3D इमेजेस मुझे यहाँ पर जो है रिसीव हो चुकी है। मैं एक बार देख लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो काफी ज्यादा सही भी लग रही है सारी इमेजेस। अगर मैं चाहूँ तो इनको डाउनलोड भी कर सकता हूँ। अब मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, मैं एक और मैं आपके सामने जो है एक प्रॉम्प्ट को कॉपी करके पेस्ट करने की यहाँ पर बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, अगेन आपको चैट जीपीटी में आना है। सीन वन का यहाँ पर जो भी सीन टू का यहाँ पर जो भी प्रॉम्प्ट रहेगा इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके अगेन मुझे यहाँ पर लियोनार्डो में आना और पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ, आपको अगेन यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। उसी बीच एक और मेन सेटिंग्स रहने वाली है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, नीचे की साइड में आना। जैसे कि यहाँ पर देखिए तो मैंने यहाँ पर जो है पहला वाला सीन वन का यहाँ पर प्रॉम्प्ट को पेस्ट करके मैंने जो भी इमेजेस को जनरेट कराया था उसमें यहाँ पर जो है कुछ मेन सेटिंग्स रहने वाले। आपको कुछ नहीं करना, ऊपर से लाइन साइड में आपको उनको यहाँ पर जो है 3 डॉट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे
आप थ्री डॉट वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे, देन गाइस आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप खुल के आने वाला है। इसमें से हमें यहाँ पर जो है कॉपी सीड वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कॉपी सीड वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो कुछ नंबर्स हमारे यहाँ पर कॉपी होने वाले हैं। अब उन नंबर्स का क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, नीचे की साइड में सेटिंग्स वाला आइकन पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग्स वाला आइकन पे क्लिक करो, अगेन आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप खुल जाएगा। हमें नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है और एडवांस सेटिंग्स को हमें अनेबल कर देना है। अनेबल करने के बाद हमें यहाँ पर जो है एडवांस सेटिंग्स में भी एक और यहाँ पर फीचर रहता है जो कि बाई डिफॉल्ट डिसेबल रहता है। लेकिन आज की वीडियो में आज की वीडियो में जो है हम इसका यूज़ करने वाले हैं, तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, मैं इसको अनेबल कर देता हूँ। अनेबल करने के बाद आपको नीचे की साइड में एक अलग से सेक्शन खुल के आने वाला है। तो हमें यहाँ पर जो भी नंबर कॉपी किया था ना उसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूं। पेस्ट करने के बाद में हमारे यहाँ पर जो है मेन सेटिंग्स खत्म हो जाती है। अब मैंने ये क्या किया है वो मैं आपको बता देता हूं कि मैंने क्यों कॉपी सीड किया है, मतलब मैंने क्या क्या सेटिंग्स किए उसके बारे में पूरा मैं आपको डिस्क्राइब कर देता हूं। इस तरह से होने वाला यूं है कि हम जो भी इमेजेस को जनरेट करने वाले हैं उसमें यहाँ पर जो भी हमारे इस स्टोरी का जो भी मेन कैरेक्टर रहने आने वाला है वो स्टोरी में हमें यहाँ पर जो है कंसिस्टेंट रहेगा। ठीक है दोस्तों, मतलब इस तरह से हमें यहाँ पर ये सेटिंग्स करनी होगी। उसके के बाद आपको नीचे की में क्रिएट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे, अगेन कुछ प्रोसेस लगेगा, कुछ मिनट्स लगेंगे और कुछ मिनट्स के बाद हमारे यहाँ पर जो है इमेजेस जनरेट होकर मिलने वाली है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मुझे यहाँ पर जो है इमेजेस जनरेट होकर मिल चुकी है। अगर मैं इनको चाहूँ तो डाउनलोड भी कर सकता हूँ। इस तरह से हमें यहाँ पर जो है कॉपी पेस्ट करके हमारे यहाँ पर जो है कुछ मेन सेटिंग्स करके इस तरह से हमें यहाँ पर जो है सारी इमेजेस को जो है जनरेट कर लेना है। तो दोस्तों मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ, मैंने इसी स्टोरी से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने यहाँ पर काफ़ी सारी इमेजेस को जनरेट करके रखा है। मैं अपने यहाँ पर जो है नेक्स्ट स्टेप की तरफ मैं आगे बढ़ जाता हूँ। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है। अब मैं यहाँ पर जो है अब मैं यहाँ पर इमेज टू वीडियो में कन्वर्ट करने वाला हूँ। तो इमेज टू वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए आप रनवे ML या फिर लूमा लैब जैसी वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में यहाँ पर जो है वीडियो वेबसाइट का यूज़ करने वाला हूँ जो कि काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट देता है हर एक इमेज में। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आने वाला है। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, इमेज टू वीडियो वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इमेज टू वीडियो वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे देन गाइस आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ऊपर साइड में अपलोड इमेज वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप अपलोड इमेज वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे देन गाइस आपके सामने एक फोल्डर खुल के आने वाला है। मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, 1 बाय 1 करके सारी इमेजेस को अपलोड करना है और अपलोड करके मुझे यहाँ पर सारी इमेजेस को यहाँ पर जो है हर एक इमेज में मुझे यहाँ पर जो है मूवमेंट देना होगा। तो मैं यहाँ पर इसको यहाँ पर कोई भी सबसे पहले यहाँ पर जो भी सीन 1 का जो भी इमेज रहता है उसको मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है। आप जैसे कि देख सकते हो अब मुझे यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपको इस इमेज में यहाँ पर जो है किस प्रकार का मोशन इफेक्ट या फिर किस प्रकार का मूवमेंट चाहिए। तो मुझे यहाँ पर इसके नीचे यहाँ पर इस इमेज में यहाँ पर थोड़ा बहुत डिस्क्राइब करना होगा। तो आप क्या डिस्क्राइब कर सकते हो वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, अगेन ChatGPT में आना है और आपको जो भी यहाँ पर सीन 1 का जो भी प्रॉम्प्ट रहेगा उसको अगेन आप यूज में ले सकते हैं एज ए मूवमेंट देने के लिए। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूं। कॉपी करके अगेन मुझे यहाँ पर जो है वीडियो वेबसाइट पर आ जाना है और पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको नीचे की साइड में क्रिएट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे कुछ प्रोसेस होगा, कुछ मिनट्स लगेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। कुछ मतलब टाइम लगने के बाद ये जब तक प्रोसेस हो रहा है ना तब तक मैं यहाँ पर जो है सेकंड सीन का यहाँ पर जो है कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, अगेन मैं यहाँ पर जो है ऊपर साइड में अपलोड इमेज वाला ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। अपलोड इमेज वाला ऑप्शन पर क्लिक करके सेकंड इमेज को यहाँ पर जो है सेकंड सीन का जो भी सेकंड इमेज होता है मैं उसको सेलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करके अगेन मुझे यहाँ पर जो है ChatGPT में आना है और सीन दूसरे का यहाँ पर जो भी प्रॉम्प्ट रहता है उसको मैं यहाँ पर अगेन कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके अगेन मुझे यहाँ पर जो है वीडियो वेबसाइट पर आके पेस्ट कर देना है और पेस्ट करके अगेन मुझे यहाँ पर नीचे सेक्शन में क्रिएट और ऑप्शन पे क्लिक करता रहना है। इसी तरह हमें यहाँ पर जो है कॉपी पेस्ट करते रहना और इसी तरह हमें यहाँ पर जो है 1 बाय 1 करके सारी इमेजेस को मुझे यहाँ पर अपलोड करके सारी इमेज टू वीडियो में कन्वर्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो बातों ही बातों में मेरे यहाँ पर जो है सीन 1 का जो भी इमेज होगा वो मेरे यहाँ पर जो है इमेज टू वीडियो में कन्वर्ट हो चुका है। एक बार मैं देख लेता हूँ कि मेरे यहाँ पर जो है इमेज में किस प्रकार का यहाँ पर जो है मोशन इफेक्ट आया है। तो मैं यहाँ पर देख लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बन के मेरे यहाँ पर जो है वीडियो बन के तैयार हुआ है। लेकिन दोस्तों आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हो, ये वीडियो मुझे यहाँ पर रिसीव तो हुआ है लेकिन इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा लो है। तो इसको HD करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, नीचे की साइड में HD वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप HD वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे देन आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप खुल के आने वाला है। मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, कन्फर्म वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कन्फर्म वाला ऑप्शन पर क्लिक करोगे यही सेम वीडियो हमारे यहाँ पर जो HD मतलब प्रोसेस HD होने में यहाँ पर प्रोसेस में चली जाएगी। इसी तरह यहाँ पर जैसे कि तो मेरे यहाँ पर सेकंड इमेज में यहाँ पर जो है वीडियो में जनरेट हो चुकी है। एक बार मैं देख लेता हूँ। जैसे कि देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा खासा मूवमेंट आया है मेरी इमेज में, मतलब एक अच्छे खासा यहाँ पर वीडियो बन के तैयार हो चुका है। लेकिन इसको भी मैं अगेन यहाँ पर जो इसको HD क्वालिटी में प्रोसेस में लगा देता हूँ। मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, अगेन HD वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। देन गाइस आपके सामने कुछ अगेन ऐसा कुछ वैसा पॉपअप खुल के आएगा। अगेन मुझे यहाँ पर कन्फर्म वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे मैं कन्फर्म वाला ऑप्शन पर क्लिक करूँगा यही सेम वीडियो मेरी यहाँ पर जो है HD क्वालिटी में होने के लिए प्रोसेस में चली जाएगी। इसी तरह हमें यहाँ पर जो है मतलब सारी वीडियोज़ को जनरेट कर लेना है और सारी वीडियोज़ को हमें यहाँ पर जो HD क्वालिटी में कन्वर्ट कर लेना है। अब हमारे यहाँ पर लास्ट स्टेप ये रहने वाला है कि हम यहाँ पर जो एडिटिंग करने वाला है। आप एडिटिंग करने के लिए CapCut या फिर कोई अदर सॉफ्टवेयर
सॉफ्टवेयर जो भी होता है आप वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर जो है वीएन एप्लीकेशन का यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर वीएन एप्लीकेशन पर आ जाता हूँ, क्योंकि मुझे एडिटिंग करने के लिए काफ़ी ज़्यादा सही लगता है वीएन एप्लीकेशन। तो मैं एक न्यू प्रोजेक्ट को ओपन कर लेता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट को ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा फोल्डर खुल के आएगा। मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, वन बाय वन करके सारी वीडियोज़ को मुझे यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। जो भी मैंने यहाँ पर जो है वीडियोज़ को कन्वर्ट करवाया था उनको सेलेक्ट करने के बाद में हमारे यहाँ पर जैसे देख सकते हो मेरे यहाँ पर जो है वीडियो जो एडिटिंग यहाँ पर फोल्डर में आ चुका है। एक बार मैं यहाँ पर थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट कर लेता हूँ। एडजस्टमेंट करने के बाद में मैं यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ, मैं पहले ही बता देता हूँ, मैं ये वीडियो जो है जनरेट कर रहा हूँ तो वो रील के लिए कर रहा हूँ, एज ए शॉर्ट बनाने के लिए कर रहा हूँ। तो अगेन मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ऊपर से में ओरिजिनल वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब मुझे यहाँ पर जो है 9:16 वाला रेशियो को अगेन मुझे यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद में अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं कि अब हम यहाँ पर जो है इसमें म्यूजिक को ऐड करने वाले हैं। अब म्यूजिक के लिए आप यहाँ पर जो है नॉर्मली जो भी वायरल जो भी ट्रेंडी यहाँ पर बिल्ली वाला जो भी वायरल जो म्यूजिक है उसको मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। आपको नॉर्मली यूट्यूब पर मिल जाएगा या फिर कोई अदर वेबसाइट भी होती है जहाँ पर म्यूज वाली यहाँ पर जो है म्यूजिक आपको मिलने वाले होते हैं। तो वहाँ से आप जो है नॉर्मली इस टाइप की म्यूजिक को आप डाउनलोड कर सकते हो और ना ही किसी प्रकार का कोई कॉपीराइट इशू भी नहीं आएगा, क्योंकि इस टाइप की यहाँ पर जो शॉर्ट्स वगैरह बनाते हो या फिर रील वगैरह अपलोड करते हो तो इसमें यहाँ पर जो किसी प्रकार को कोई म्यूजिक से रिलेटेड कोई इशू नहीं आएगा। तो मैं यहाँ पर जो है म्यूजिक वाला आइकन पर क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि मैंने ऑलरेडी मैंने यहाँ पर जो है इससे रिलेटेड एक म्यूजिक डाउनलोड करके रखा है। तो मैं म्यूजिक वाला आइकन पर क्लिक कर दूंगा। देन आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप खुल के आएगा, नीचे की साइड में म्यूजिक वाला ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा अगेन। और उसी के बाद में मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, अगेन मुझे यहाँ पर जो है म्यूजिक जो भी म्याऊ वाला जो भी बिल्ली वाला मैंने म्यूजिक डाउनलोड किया था उसको मैं सेलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में इसमें यहाँ पर जो भी थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट रहती है वो कर देता हूँ। करने के बाद में मुझे यहाँ पर नीचे की साइड में राइट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना। जैसे मैं राइट वाला ऑप्शन पर क्लिक करूँगा ये बिल्ली वाला मेरा यहाँ पर जो म्यूजिक जो है यहाँ पर मेरे एडिटिंग फोल्डर में ऐड हो चुका है। अब जैसे कि देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है, मुझे यहाँ पर सुनने में काफ़ी ज़्यादा सही भी लग रहा है। ठीक है दोस्तों, उसी के बाद में मैं आपकी इन्फॉर्मेशन के बता दूँ, आप इसमें एडिटिंग करने के लिए या फिर जो भी प्रोफेशनलिटी लाने के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं, आप की फ्रेमिंग वगैरह ऐड कर सकते हैं और या फिर टेक्स्ट वगैरह ऐड कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं इनको। उसी के बाद में आप ट्रांजेक्शन इफेक्ट वगैरह लगा सकते हैं। एटलीस्ट मैं यहाँ पर ट्रांजेक्शन इफेक्ट तो यहाँ पर लगा ही सकता हूँ। तो मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, नीचे की साइड में प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है। देन के आपके सामने कुछ ऐसा पॉपअप खुल के आएगा। तो मुझे यहाँ पर जो है सबसे ब्लैक वाला सबसे ज़्यादा ट्रांजेक्शन इफेक्ट जो होता है मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगता है, तो इसको मैं ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद में आपको नीचे सेक्शन में अप्लाई टू ऑल वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिससे होगा यूँ कि ये वाला ट्रांजेक्शन इफेक्ट जो है हर एक इमेज के बीच में यहाँ पर लगने वाला है, मतलब एक ही क्लिक के अंदर। उसी के बाद में मैं यहाँ पर जो है थोड़ी बहुत की फ्रेमिंग वगैरह भी कर सकता हूँ। की फ्रेमिंग करने से होगा यूँ कि आपकी वीडियो में यहाँ पर जो अलग से तो यहाँ पर एक मोशन इफेक्ट आने वाला है। तो मैं यहाँ पर जो है इतना काफ़ी है मेरे लिए, तो मैं यहाँ पर इसको एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। मुझे यहाँ पर कुछ नहीं करना है, ऊपर से में एक्सपोर्ट वाला आइकन पर क्लिक करना है। एंड देन आपके सामने कुछ ऐसा एक्सपोर्ट सेटिंग्स आने वाली है, तो मैं इस वीडियो को हाई रेजोल्यूशन में एक्सपोर्ट कर लेता हूं। एक्सपोर्ट करने के बाद में हमारा यहाँ पर जो है वीडियो बनके तैयार हो चुका है। ठीक है दोस्तों, मैंने आज की वीडियो में बताया कि आप जो है किसी इस टाइप की वीडियोस को जनरेट कर सकते हैं और इस टाइप की वीडियोस जो होती है अभी काफ़ी ज़्यादा वायरल और काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडी है। आप जितना जल्दी शुरू करोगे उतना ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतने। अगर आपको मेरी AI रिलेटेड वीडियोज़ को देखना पसंद है ना तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।